जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमने इसका पूरा टांकी वगैरह को खोल लिया है और यहाँ से जो टाइपिट का कवर होता है उसे भी खोल लिया और टाइमिंग चेन का जो बोल्ट खोलने का जो रहता है, पिनियन का बोल्ट खोलने का रहता है, टाइमिंग मिलाने का, यहाँ भी मैंने खोल लिया है। और यहाँ से अगर देखिएगा, सबसे पहला गौर करने वाली बात है जो आवाज़ कर रहा था, तो टाइमिंग चेन का ही ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। इसमें देखिएगा एकदम पतला वाला टाइमिंग चेन लगाया गया है। और यह टाइमिंग चेन किस में लगता है? ये टाइमिंग चेन लगता है आपका FZ में। FZ में ये टाइमिंग चेन लगता है, लेकिन FZ का टाइमिंग चेन को इसमें लगा दिया गया है, जो कि SZ में मोटा वाला टाइमिंग चेन लगता है, ये वाला नहीं लगता है। तो कभी भी आप यामाहा का SZ को खोलिएगा तो ये चीज़ गौर कीजिएगा कि इसमें मोटा वाला लगता है, FZ का टाइमिंग चेन बिल्कुल भी नहीं लगता है। भले सेम रहता है, इसका कड़ी अगर हम गिनेंगे तो सेम रहता है, लेकिन इसमें पतला वाला नहीं लगता है, मोटा वाला लगता है। और ये भी देखिए कितना लूज है।